आज मैं ऐसी चीज दिखाने वाला हूँ जिसे देख के आप लोग बहुत खुश हो जाएंगे। उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सुबह सुबह खोला मैंने लॉफ्ट खोलने के बाद मैं निकालने लगा अपने सभी कबूतरों को बाहर। मेरे सभी कबूतर बड़े प्यार से एक एक करके बाहर आ रहे हैं। फिर उसके बाद मैं चला गया गर्म पानी डालने, क्योंकि आज सर्दी बहुत ज्यादा है, आप लोग देख ही रहे हैं, कोहरा चारों तरफ कट रहा है। उसके बाद मैंने डाला दाना डालने के बाद मैं चला गया रोटी मसलने, क्योंकि मेरे कबूतर रोटी को बड़ी शौकीन से खाते हैं। उसके बाद मैं चला गया रोटी डालने के बाद अब मैं जा रहा हूँ आप लोगों को ऐसी चीज दिखाने जिसे देख के आप लोग खुश हो जाएंगे। उसे देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए मेरे कबूतर के दोनों बच्चे निकल चुके हैं। फिर उसके बाद मैं उठाया अंडे के चिकन। बच्चे अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो उसके बाद मैंने करा सारे कबूतरों को अंदर। मैंने कबूतरों को अंदर करने के बाद मैंने करा लॉफ्ट को बंद। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।